कीर्ति गोयल। ये मेरी फ्रेंड है सुरीली। आज हम सब सीखेंगे साउंड ऑफ ए, वॉवल साउंड ए। मेरा चैनल जरूर लाइक और सब्सक्राइब करिएगा एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर द नोटिफिकेशन। बच्चों, मैं आपके लिए आज वॉवल साउंड ए की स्लाइडिंग एक्टिविटी लाई हूँ। चलिए इसको शुरू करते हैं। रूल्स तो पता है ना, मेरे पीछे पीछे बोलना है, जोर जोर से बोलना है। और हाँ, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। ये सारे वर्ड्स मैंने लिख दिए हैं, आप उसको नोटबुक में राइट करके रिवाइज कर लेना। चलिए स्टार्ट करते हैं। JAM जैम, JAM जैम। DAM डैम, DAM डैम। SAM सैम, SAM सैम। HAM हैम, HAM हैम। अब आप ये सारे वर्ड्स अपनी नोटबुक्स में राइट कर लेना। और हाँ, मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं वॉवल साउंड पर। अगर आपको वो वीडियोस देखने हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनके लिंक दिए हुए हैं, ज़रूर देखिएगा। थैंक्स।